सबसे पहले भिंडी को फ्राई करेंगे। कढ़ाई लेंगे, तेल डालेंगे, तेल गरम हो गया है, अभी भिंडी फ्राई करेंगे। भिंडी फ्राई हो गया है, ये देखिए भिंडी फ्राई करने में 5 मिनट लगा है। अब भिंडी निकाल लेंगे, कढ़ाई का सारा तेल निकाल लेंगे, सिर्फ 2 चम्मच तेल रहने देंगे भाजी बनाने के लिए। जीरा और ये अजवाइन डाल देंगे। जीरा अजवाइन लाल हो गया है, अदरक लहसुन और मिर्ची का पेस्ट। अभी डालेंगे हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। हल्दी भुन गया है, अभी डाल देंगे टमाटर की प्योरी। टमाटर भुन गया है, अभी डालेंगे धनिया पाउडर, मसाला और नमक। साथ में थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाला जले ना। कसूरी मेथी डाल देंगे। मसाला भुन गया, अभी डालेंगे भिंडी डाल के सब चला लेंगे अच्छे से। भिंडी मसाला बन गया है, अब इसको